हाय गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू दी ऑल न्यू वीडियो। तो आप में से कुछ लोग कह रहे थे कि स्कॉडा कुशाक के रैटल साउंड के बारे में बताओ। तो रैटल साउंड ऑलमोस्ट सारी स्कॉडा कुशाक्स में प्रेजेंट है। तो अगर मैं अपनी स्कॉडा कुशाक के बारे में बताऊं तो जो लेफ़्ट डोर है को पैसेंजर डोर, इसके स्पीकर के आसपास से कुछ रैटल की साउंड आती है गड्ढों पे। एंड रैटल से भी ज़्यादा स्क्वीकिंग साउंड है स्कॉडा कुशाक में। तो स्क्वीकिंग साउंड को स्कॉडा कंपनी क्लेम करती है कि ये जो डोर बिडिंग्स लगी हुई हैं ये ड्राई हैं। तो स्कॉडा एक कैंपेन भी रन कर रही है जिसमें वो डोर बिडिंग्स फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस कर रही है। अब कुछ कुशाक ओनर्स ने रिपोर्ट किया है कि उनके डैशबोर्ड से भी रैटल साउंड आती है, बट वो 10% से भी कम है। मेजॉरिटी ऑफ द स्कॉडा कुशाक में डैशबोर्ड रैटल नहीं करता है। तो मैं अपनी कार को सर्विस सेंटर पे ले गया था स्क्वीकिंग साउंड के रिगार्डिंग। तो उन्होंने बीडिंग को तो रिप्लेस नहीं किया बट बीडिंग को लुब्रिकेट कर दिया था। तो उस दिन तो मेरी कुशाक में वो साउंड नहीं आ रही थी, बट अब वो फिर से स्टार्ट हो गई है। तो अभी तो मैं बिडिंग रिप्लेस कराने के मूड में नहीं हूँ, बट अगर वो साउंड बहुत ज़्यादा इरिटेट करेगी तो मैं बिडिंग को भी रिप्लेस करवा दूँगा। तो मैं एक वीडियो क्लिप अटैच कर रहा हूँ जिसको देख के आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा साउंड के बारे में। तो जैसा कि आपने देखा, स्कॉडा कुशाक अनइवन सरफेसेस पे स्लो स्पीड पे स्क्वीकिंग साउंड प्रोड्यूस करती है। अब वीडियो में वो साउंड बहुत ही ज़्यादा रिकॉर्ड हुआ है, बट एक्चुअल में इतना ज़्यादा साउंड नहीं है। अगर कार में थोड़ा म्यूज़िक ऑन होगा तो हो सकता है वो साउंड आपको सुनाई भी ना दे, बट वीडियो में वो साउंड बहुत ही तेज कैप्चर हुआ है। आई होप कि आपके डाउट्स रैटलिंग साउंड के रिगार्डिंग क्लियर हो गए होंगे। एंड स्कॉडा ने भी इस पे वर्क करके 2022 मॉडल की स्कॉडा कुशाक में ये चीज़ सॉल्व कर दी होगी। तो मेरी कुशाक ये सितंबर 2021 की मैन्युफैक्चर्ड है, बट आई होप कि ये नई कुशाक्स में इशू ना हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। थैंक यू।